देखिए मेडिकल गैस अलार्म पैनल है, ये डिजिटल है, ये नया इंस्टॉल हो रहा है। उससे पहले मैं आपको कुछ दिखा देता हूँ। 1 2 3 4 पासवर्ड है, इंटर करेंगे। ये अभी सेटिंग नहीं हुआ है, सेटिंग हुआ फिर मैं आपको पूरा डिटेल दिखाऊंगा कैसे सेटिंग किया जाता है। वाह, डिजिटल अलार्म पैनल बहुत अच्छा है।